गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। दिस इज़ एडी। अभी जा रहा हूँ मैं पौंटा साहिब। दोपहर के बज रहे हैं 2:30 और इतनी ज़्यादा धूप है तो धूप में निकल रहे हैं काला चश्मा लगा के, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है। अभी हेलमेट में वेयर करूँगा। आज मैं जा रहा हूँ स्कूटी पे। ये खड़ी है मेरी स्कूटी डेस्टिनी 125। सो इस पे आज का सफ़र है हमारा। मैं और मेरे ब्रदर दोनों जा रहे हैं। मेरे बड़े भाई आए हुए हैं, सो उनके साथ अभी मैं जा रहा हूँ। बाकी बाइक भी यहीं मेरे सामने खड़े। मैं आपको एक बार बाइक भी दिखा देता हूँ, उसके बाद चल रहे हैं पौंटा साहिब। सो ये खड़ी है बाइक देख लो आप। ये सामने लगा रखी है मैंने बाइक। सो अभी इस पे कोई ब्लॉग आ नहीं रहा है, जल्दी इस पे ब्लॉग आएंगे अपनी जाने मन पे। अभी इसको थोड़ा रेस्ट पे रख रखा है। सो इसके बाद इसका जो नेक्स्ट ब्लॉग आएगा इसी बाइक पे आएगा। सो अभी चल रहे हैं पौंटा साहिब चलते हैं जी फटाफट धूप से। अब काम तो ज़रूरी है, सो जाना ही पड़ेगा। सो चलते हैं फटाफट। और एक बार आपको स्कूटी दिखा देता हूँ अपनी। ये खड़ी है स्कूटी। चलो जी जल्दी जल्दी इस पर चलते हैं और मिलते हैं सीधा मोटो ब्लॉग पे। ये खड़ी है स्कूटी। हाँ करते हैं स्टार्ट। धूम भूम। ये तो साड़ी हायाबुसा की तरह कर रही है। आय हाय हाय। आओ जी बैठिए। ओके टाटा। चले चलो जी चलो चल रहे हैं जी गाइस यहाँ से। इधर से ही चलें। तेल का भी ऐसा ही हिसाब है इसका, मुझे लग रहा है। चलो जी ये शॉर्टकट से आज निकल रहे हैं हम घर से। इधर वाले रास्ते से शॉर्टकट निकल जाते हैं। ओहो फ्रॉडी फंस गई। वीरू देखा ना, वीरू देखा ना, कह देंगे लस टेस्टिंग करके ले आए तेरी स्कूटी। कहाँ जा रही भाई। थोड़ा बस जी बस अब आ गया साफ रोड। और चलते हैं। चलो जी यहाँ पे सारे खेत कूद की कटिंग हो रही है जी। गेहूँ सारे में हो चुकी है। अभी ये गेहूँ वगैरह काट रहे हैं लोग इतनी धूप में। बहुत ज़्यादा धूप है भाई। दोपहर के कम से कम 2:30-3 बजने वाले हैं और धूप पूरी तकड़ी है। बस थोड़ा काम पड़ गया तभी मुझे जाना पड़ गया, वरना मैं भी नहीं जाता इतनी धूप में, अवॉइड ही करता। बट चलो बाइक पे जाना यार थोड़ा सा, और बाइक पे तो पसीने ज़्यादा आते हैं, झुक के बैठना पड़ता है ना। भाई स्कूटी पे थोड़ा सा कंफर्टेबल है बंदा जाने में, वरना इतनी ज़्यादा हवा चल रही, लू चल रही है ना, ठंडी भी नहीं लग रही, मतलब इतनी गर्म लग रही है ना कुछ ना। पे तो हेलमेट वेयर किया है और फिर भी यार गर्मी तो लगती है। फ्यूल भी है कम, फ्यूल भी इसमें डलवाएंगे। तो अभी तो चलो चलते हैं जी। एक्चुअली ये स्कूटी मेरी नहीं है, मेरे फ्रेंड की है। वैसे बिकने के लिए है, किसी को लेनी हो ये स्कूटी, इंटरेस्टेड हो कोई, तो लिंक में मिलेगा भाई का नंबर। आप कांटेक्ट करके डायरेक्ट पूछ सकते हो इसकी डिटेल्स। बाकी एग्जॉस्ट के लिए भी आप लोग बोल रहे थे। एग्जॉस्ट एक्चुअली क्या हुआ कि जो भैया हैं विकास नगर वाले जो मंगवाते हैं, उन्होंने एग्जॉस्ट मंगवाया, जो जिनसे मंगवाया उन्होंने गलती से गलत एग्जॉस्ट भेज दिया। बाकी एक्सेसरी तो आ चुकी थी, सो अब रिप्लेसमेंट डाली है उसकी। अभी 2-4 दिन में आने वाला है, फिर उसको देखते हैं जैसा भी होता है। क्योंकि गलत एग्जॉस्ट आ गया था, सो मैं गलत तो लगवाना नहीं चाहता था, क्योंकि जो मैंने पसंद करा है, जो मुझे चाहिए था, जो जिस चीज़ में मुझे लग रहा था कि लुक्स बनेगी, वो वाला ही नहीं आया यार। और जिस चीज़ के पैसे पे किए हैं, तो अभी वेट कर रहे हैं, जैसे ही वो आएगा तो फिर इंस्टॉल करवाते हैं। सो गाइस अभी चल रहे हैं वीरेंद्र की शॉप पे। वीरेंद्र की शॉप पे जाके उसके बाद चलते हैं पौंटा साहिब। जो काम से आए हैं वो काम करते हैं ख़त्म, फिर चलते हैं बैक टू होम। पहुंच गए हैं। आ गया था भाई, फ़ोन कर रहा तू, टाइम लग गया। चलो जी ये करते हैं खड़ी यहाँ पे स्कूटी। ये खड़ा है जी बुलेट, ये भी बिकने के लिए तैयार है जी। आपने लेना हो, ये मेरा भाई है जी बड़े वाला। क्या हाल है सर? ठीक है। ये यहाँ के ओनर कहाँ? हाँ जी गाइस ये बुलेट खड़ा है। चलो चलो
मज़ा, पूरा मज़ा आ रहा बुलेट पे। एक ये रोड खाली, ऊपर से बुलेट की गेड़ी लेके आते हैं। हाय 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 भाई, मैं प्लानिंग कर रहा है, सोच रहा हूँ कि एक बुलेट ले लेता हूँ। बट स्वाद तो है, देखो पता नहीं रिकॉर्डिंग हो रही होगी कि नहीं हो रही होगी, बट यार भाई बुलेट में है स्वाद। क्या बोलते हो, फिर ले लेनी चाहिए क्या? अगर दोपहर को आया हूँ ना तो ये ज़रूरी काम है भाई। ये बुलेट के चक्कर में आया हूँ मैं, क्योंकि बुलेट एक ये बिक रहा है, मैंने आपको बताया था। तो इसका बन रहा है मूड, टेस्ट ड्राइव ले रहा हूँ मैं इसकी। अगर बाई चांस मेरा मूड बन गया तो ले लेंगे बुलेट। हाय हाय हाय, क्या बात है, क्या बात है। एक बुलेट भी होना बहुत ज़रूरी है भाई, स्वाद पूरा आ रहा है इसके अंदर। एक मिनट मैं आपको घुमाता हूँ, फिर एक जगह रुक के फिर मैं आपको दिखाऊंगा। भाई मज़ा इतना आ रहा ना बुलेट को चलाने में, क्या पूछो ना। और ये है 2007 मॉडल, और भाई एक नंबर बुलेट है, एक नंबर। अगर मेरा नहीं बना ना तो भाई आपको किसी का मन हो इसको लेने का तो आप परचेज़ कर सकते हो। तो अभी थोड़ा सा भगाते हैं, आप इंजॉय करो इसका साउंड। भाई बुलेट का भी अपना ही रोग है, मुझे बस वैसे पर्सनली पसंद नहीं है, बट मैं वैसे ही प्लानिंग कर रहा हूँ कि चलो अगर बाई चांस ऐसा हो गया कि मूड बन ही गया तो दैन कर लेंगे भाई। बट अभी ऐसा कोई मेरा मूड है नहीं अभी। चलो एक टेस्ट ड्राइव भी ली है, बुलेट पे हो रही है मोटो ब्लॉगिंग। कैसा लग रहा है जी, आया मज़ा? क्या बात है। तो यहाँ इसको रोकते हैं 1 मिनट। इसका स्टैंड भाई, ये देखो बुलेट, ये है बुलेट। कैसा लग रहा बुलेट? छोटा सा है बिल्कुल, कॉम्पैक्ट सा। सो अभी लाते हैं इस पर एक राइड। अरे वाह, भाई ये है जहाँ कॉफ़ी पीने आते हैं, आप लोग भी आ सकते हो यहाँ। तो चलो जी, आराम से ब्रो, आराम से। क्या बात है, क्या बात है। ऐसे रोड पे चलाने में तो मज़ा ही लगा भाई, क्या मज़ा रहा। तो जी लोग पहुँच के, मज़ा आया बुलेट चला के। हाँ जी गाइस, अब चल रहे हैं घर। अब लेके चल रहे हैं ये वाली जुपिटर। ठीक है ब्रो, बैठो जी। बूम बूम। इसकी टॉप स्पीड देखेंगे आज। चढ़ी नहीं रही भाई, ये देखो सांस ख़त्म स्कूटी के। जुपिटर मत लें भाई, जुपिटर में है नहीं जान, ख़त्म, कंडम। भाई 2-3 काम थे जो वो निपटा लिए हैं, अब चल रहे हैं घर जुपिटर लेके। हाँ तो स्कूटी पे हो गया भाई सारा काम ही। कल से निकालेंगे, बाइक सर्विस भी आ रही है, शायद कल का कोई टूर ना लग जाए हरियाणा साइड का। अगर लगा तो ब्लॉग ज़रूर आएगा जी। अभी तो चल रहे हैं, ट्रक से आगे निकालते हैं, फिर करते हैं बात आपसे। गाइस टाइम हो गया है 4:30। और भाई मौसम देखो कैसा हो गया, बिल्कुल ठंडा ठंडा सा मौसम हो गया इस टाइम। और हम निकले हैं 2:30 बजे के। जा चाचे, तू बड़ी जल्दी हो रही। सो वेदर बड़ा सेक्सी है, तो ग्रीनरी इतनी ज़्यादा है ना हमारे हिमाचल में कि क्या बोले। वो देखो, वाह जी वाह, क्या बात, क्या बात। कहाँ जा रही, कहाँ जा रही। आजकल का इस ब्लॉग हो नहीं पा रहा है। देखो कितनी ग्रीनरी है यहाँ पे, सारे में ग्रीन ही ग्रीन, सारा जंगल ही जंगल, जंगल ही जंगल, जंगल ही जंगल। बस जी सारा दिन घूम फिर के आ गए हैं घर, शॉर्टकट से ही चल रहे हैं घर की तरफ।
ये सारे में गेहूं की कटाई चल रही है आजकल यहाँ पे हिमाचल में। हा। और बाकी जल्दी ब्लॉग आएंगे। MT-15 पे भी सोच रहा हूँ मैं कहीं पे, यहाँ पे आसपास कोई एजेंसी है नहीं, सो कभी जाएंगे सर्विस कराने जाएंगे, अगर वहाँ पे मुझे दिखी तो ज़रूर शूट करेंगे उसका भी, बट अभी तो यहाँ पे तो पॉसिबल है नहीं। हाँ, एक तो स्कूटी पता नहीं कैसी थी भाई, एक साइड कोई भाग रही है, वो सामने घर आ गया जी। सारी इतनी सारी ग्रीनरी, भाई ग्रीनरी बहुत तकड़ी है ना, मतलब नेचुरल बिल्कुल ही। पहुंचते हैं सीधा घर जाके करते हैं बात आपसे, ब्लॉग करते हैं घर जाके क्लोज। हाँ जी गाइस, घर आ गया हूँ मैं वापिस, घूम फिर के थोड़ा बुलेट वगैरह की टेस्ट ड्राइव लेके, सो सारा अपना काम ख़त्म करके जो काम था मुझे। सो अब मिलते हैं, कोई अच्छे से ब्लॉग में मिलूंगा। इसके बाद कोई अच्छा सा ब्लॉग आएगा, मेरी बाइक पे भी आएगा, अगला ब्लॉग मैं अपनी बाइक पे डालता हूँ। सो जल्दी ब्लॉग आएंगे अभी। सो जी, जिसको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच, टाटा बाय बाय। और इंस्टाग्राम पर मुझे कर लेना फॉलो।